नमस्कार मित्रों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी मीन राशि जातक का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मित्रों, मीन राशि जातक के लिए हम आज बात करेंगे 5 नवंबर की संध्या आपके साथ आपका स्वास्थ्य कैसे रहने वाले हैं, आपका दाम्पत्य जीवन कैसे गुजरने वाले हैं, आपका पारिवारिक संबंध बना हुआ कैसा रहेगा, आपके आर्थिक स्थिति कैसे रहने वाले हैं और आज की संध्या आपके लिए आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका दाम्पत्य जीवन कैसे रहेंगे। साथ ही मित्रों, आप जिस राजनीतिक के क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं उस क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी। इन सारी बातों को जानने के लिए मीन राशि के जातक हमारे YouTube चैनल के वीडियो में आप अंत तक बने रहें, ताकि आपको इन सारी बातों की पता चल पाएंगे कि आज के दिन आपके साथ क्या कुछ खास होने वाले हैं और क्या कुछ इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। साथ ही मित्रों, अगर हमारे YouTube चैनल के वीडियो में अगर आप नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन बटन को जरूर दबावें। जय माता दी, जय छठी मैया, जय लक्ष्मी नारायण, नमस्ते नमस्ते। मित्रों, मीन राशि के जातक के आज की संध्या आशावादी बने रहें और उजले पक्ष को देखें। आपका विश्वास और उम्मीद आपकी इच्छाओं और आशाओं के लिए नए दरवाजे खोलेगी। आज घर से बाहर बड़ों का आशीर्वाद लेकर निकलें, इससे आपको धन लाभ हो सकता है। आज आपका ऊर्जा से भरपूर, जिंदादिल और गर्मजोशी से भरा व्यवहार आपके आसपास के लोगों को खुश कर देगा। आप अचानक गुलाबों की खुशबू से खुद को सरोवर पाएंगे। यह प्यार की मदहोशी है। इसे महसूस करेंगे कि दफ्तर में स्नेह का माहौल बना रहेगा। आपका चुंबकीय और जिंदादिल व्यक्तित्व आपको सबके आकर्षित कर केंद्र बना देगा और जीवन साथी के साथ एक बढ़िया दिन गुजरने वाला होगा। साथ ही मित्रों, अगले 24 आपके लिए आज के संध्या के लिए आपके लिए बहुत ही कुछ बेहतरीन होने वाले हैं। यानी कि आज के दिन आप संध्या आप लाल कपड़े में मसूर की दाल रखकर उस पोटली को अपने पास रखने से नौकरी बिजनेस में हमेशा उन्नति होती है। ये सर्वकारी भी होते हैं। साथ ही मित्रों, आपका विनम्र स्वभाव सराहा जाएगा। कई लोग आपकी खासी तारीफ कर सकते हैं। आर्थिक तौर पर सुधार तय है। घर के माहौल की वजह से आप उदास हो सकते हैं। विवाह उत्सव के लिए सही समय है, क्योंकि आपका प्यार जीवन भर के साथ में बदल सकता है। आज के दिन आप कार्य क्षेत्र में कुछ बढ़िया कर सकते हैं। आज आप अपना खाली समय अपनी माता की सेवा में कितना बिताना चाहेंगे, लेकिन ऐन मौके पर किसी काम के आ जाने की वजह से ऐसा नहीं हो पाएगा। इससे आपको परेशानी होगी और आपको महसूस होगा कि आपका वैवाहिक जीवन बहुत ही खूबसूरत है। मित्रों, पारिवारिक में किसी का भी जन्मदिन हो तो उस दिन गरीबों में सफ़ेद वस्तु बांटने पर घर में सुख शांति और समृद्धि बनी हुई रहती है और खुशियां हमेशा के लिए टिकी हुई रहती है। मित्रों, मीन राशि जातक के लिए संध्या के समय बच्चे आपकी शाम को खुशी की चमक लाएंगे। थकाऊ और उबाऊ दिन को अलविदा कहने के लिए एक बढ़िया डिनर की योजना बनाएं। उनका साथ आपके शरीर में फिर से ऊर्जा भर देगा। अपने जीवन साथी के साथ मिलकर आज आप भविष्य के लिए कोई आर्थिक योजना बना सकते हैं और उम्मीद है कि ये योजना सफल भी होंगी। दोस्तों और परिवार के साथ मज़ेदार समय बीतेगा। जो अपने प्रिय के साथ छुट्टियां बिता रहे हैं उनके ज़िंदगी के सबसे यादगार लम्हों में से होगा। समझदारी से संवाद कायम करना बहुत कठिन सिद्ध होगा। शहर से बाहर यात्रा ज़्यादा आरामदेह नहीं रहेगी, लेकिन आवश्यकता जान पहचान बनाने के लिए लिहाज से फायदेमंद साबित होगी। ऐसा लगता है कि आपके जीवन साथी आज आपके ऊपर प्यार से खास ध्यान उड़ेंगे। साथ ही नौकरी बिजनेस में लाभ पाने के लिए तेज फल की दातुन अवश्य करें। इसमें आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। साथ ही मित्रों, आपके लिए और भी कुछ बेहतरीन है, जो कि आपके सुदृढ़ शक्तियाँ आज आपका आत्मविश्वास और ऊर्जा का स्तर ऊंचा रहेगा। आज आपको अपने भाई या बहन की मदद से धन लाभ होने की संभावना है। प्रभावशाली और महत्वपूर्ण लोगों से परिचय बढ़ाने के लिए सामाजिक गतिविधियां अच्छा मौका साबित होगा और यह दिन प्रसन्नता और जिंदगी के खास किसी बात संदेश को भी देगा। अपने बौद्धिक क्षमताओं का इस्तेमाल करते समय अपने हित में करें। इसकी मदद से आप पेशेवर योजनाओं और नए विचारों का पूरा
कर सकते हैं। आज लोग आपकी वह प्रशंसा करेंगे जिसे आप हमेशा से सुनना चाहते हैं और आप आज आपको अपने जीवन साथी से एक बार फिर प्यार हो जाएगा और आप उत्साह जीवन गुजारने में कामयाबी हासिल करेंगे। हनुमान जी को गुड़ चने का प्रसाद चढ़ाने से स्वास्थ्य अच्छा हमेशा सदृढ़ शक्तिवान की तरह बना हुआ रहता है। साथ ही मित्रों, आपके लिए और भी कुछ विशेषता है, जैसे कि माने आज के दिन आपका खुला हुआ सामान न खाएं, नहीं तो आज की संध्या सेहत डमाडोल हो सकती है। आज किसी गरीबी से आपका झगड़ा हो सकता है और बात कोर्ट कचहरी तक जा सकती है, जिसकी वजह से आपका अच्छा खासा धन खर्च हो सकता है। दोस्त शाम के लिए कोई बढ़िया योजना बनाकर आपका दिन खुशनुमा कर देंगे। आज आपकी कोई बुरी आदत आपके प्रेमी को बुरा लग सकती है और वो आपसे नाराज हो सकते हैं। आज आपके पास अपने धनार्जन की क्षमता को बढ़ाने के लिए ताकत और समझ दोनों ही होंगे। पैसा प्यार परिवार से दूर होकर के आज आप आनंद की तलाश में किसी आत्मदिक गुरु से मिलने जा सकते हैं। साथ ही मित्रों, जीवन साथी के साथ हंसते खिलखिलाते हर पल के मजे लेते हुए आप महसूस करेंगे कि आप किशोरावस्था में फिर से लौट आए हैं। काले सफ़ेद तिल आटे में मिलाकर उसकी गोलियां मछलियां में डालने से सेहत अच्छी रहती है और सदृढ़ शक्तिवान बनी हुई रहती है। मित्रों, आज की संध्या आपका स्वास्थ्य बहुत ही बेहतरीन रहने वाले हैं और आपके स्वास्थ्य के प्रति आपको चिंतित यही करना है कि आज के दिन आपको बाजारू चीज़ों से, तले भुने चीज़ों से दूर रहना है और इससे सावधान रहना है ताकि आपको एसिडिटी, अपच जैसी बीमारी ना हो सके, इससे परेशानी आप ना उठा पाएं। साथ ही मित्रों, धन की प्राप्ति आज आवश्यकता रूप से होगी। ये धन की प्राप्ति आपके घर की खुशियाँ, प्रबल शक्तियाँ को वापस लाने में काम करेंगे। पारिवारिक प्रेम में आपका उत्साहवर्धन बनी हुई रहेगी। साथ ही मित्रों, पारिवारिक प्रेम में बहुत ही उत्साह रहेंगे। जो भी मित्रों ने आज व्यवसाय सोने चांदी की किए हैं या आपके लिए कोई पीतल ज्वारा की किए हैं, उसे आज YouTube चैनल की ओर से बहुत बहुत बधाई है और उसे आज व्यवसाय में बहुत ही फायदा होने वाले हैं। आपके वैवाहिक जीवन में भी आप सफलता अवश्य ही आपको मिलेगा और इसके वजह से आपको सदृढ़ शक्तिवान भी आप बन सकते हैं। आज आपके लिए स्वास्थ्य बहुत सुंदर रहेंगे। आज की संध्या आपके लिए सबसे शुभ समय है 8:24 से 9:19 रात्रि में। यह समय आपके लिए बहुत ही भाग्य की विधाता ने स्वयं लिख डाला है। साथ ही मित्रों, आपके लिए बुरा समय भी है। मित्रों, अगर हमारा ये वीडियो अगर आप सभी मीनराशि जातक को अगर अच्छा लगा हो तो हमारे YouTube चैनल को आप जरूर से जरूर सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन बटन को जरूर दबाएंगे। जय माता दी, जय छठी मैया।